गाइस आखिर मूवीज sound में effects आखिर कैसे साउंड बनाए जाते हैं, ये जानकर आपका कैसे रिएक्शन बनाए कुछ जाते ऐसा हैं, होने वीडियो वाला के है। एंड तक बने रहिए। नंबर 1, मैंने देखिए कभी नहीं कैसे सोचा था कि आवाज मूवीज में आती जो है। हॉर्स के दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज और होती ही होती, नहीं। वो तो सिर्फ बस कोकोनट कोकोनट की को होती कुछ है। इस तरीके से पटकने की आवाज होती है। जी हाँ गाइस बिल्कुल। नंबर 2, आपने माइनक्राफ्ट तो जरूर खेला होगा और इस गेम में ऐसे चलने की आवाज तो जरूर सुने होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये चलने की आवाज असल में ऐसे बनाई जाती है? ब्रश को लगाने से। नंबर 3, मैं ये शर्त लगाता हूँ कि मूवीज में आपको डायनासोर से कम उसकी आवाज से ज्यादा डर लगता होगा। बिल्कुल वेल ऐसा guys। इसलिए क्योंकि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायंस के दहाड़ने की आवाज ये सिर्फ हाथ से और निकाली लेपर्ड की जाती है। आवाज जैसे कई जानवरों की अलग अलग आवाजों को इकट्ठा करके उन्हें मर्ज कर दिया जाता है और एडिटिंग के थ्रू उन्हें ज्यादा से ज्यादा डरावना बना दिया जाता है, तभी हमें ये साउंड इतनी डरावनी सुनाई देती है।